بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم اے پروردگار ہمارے اور بھیج ان میں ایک رسول انہی میں کا پڑھے ان پر تیری آیتیں اور سکھلائے ان کو کتاب اور تہ کی باتیں یعنی اندر کی گہرائی کی باتیں اور پاک کرے ان کو بے شک تو ہی ہے بہت زبردست بڑی حکمت والا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کچھ دعائیں پیچھے سے چلی آ رہی ہے. انہوں نے بیت اللہ بنایا, اپنے بچوں کو وہاں پر چھوڑا اور اس کے بعد دعائیں مانگی تھی, اے اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے اور یہاں کے رہنے والوں کو پھل دے دے وغیرہ وغیرہ دعائیں مانگی تھی اور اپنے بچوں کے لیے بھی دعا مانگی تھی کہ مجھے اور میرے بیٹے اسماعیل کو اپنا سچا فرما بردار بنا اور تجھ پر اسلام لانے والی تیری فرما بردار کرنے والی امت بنا, ہمیں حج کے ارکان بتا وغیرہ وغیرہ. اس کے بعد اب ان کی دعا کا ایک سلسلہ یہ ہے کہ وہ فرما رہے ہیں اے میرے رب, اے ہمارے رب تو بھیج دے. اس جماعت کے اندر وباس فیہم, اس جماعت کے اندر جس کے پیدا ہونے کی دعا اپنی اولاد میں سے کر رہے ہیں, یعنی پہلے کہا نا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمۃ لک, میری اولاد میں سے بھی ایک جماعت کو اپنا فرما بردار مسلمان بنا, اب اس جماعت میں بھیج دے ایک انہی میں کا پیغمبر رسول. ربنا وبعث فیہم رسولا منہم, میری جو اولاد ہے جو مسلمان بنے گی اس جماعت میں سے انہی میں کا ایک رسول بھیج دے جو ان لوگوں کو آپ کی آیات پڑھ کر سنائے. یتلو علیہم آیاتک, آپ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر سنائیں اور ان کو آسمانی کتاب کے مضامین کی تعلیم دیا کریں, آسمانی کتابوں کے مضامین کی تعلیم دیا کریں اور ان کو اس تعلیم و تلاوت کے ذریعے جہالت کے خیالات اور اعمال سے پاک کریں. بلا شبہ آپ ہی ہیں غالب قدرت والے اور کامل انتظام والے. یہ آیت ہے جو دعا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی. لوگ مانگنے والے کام کرنے کے بعد کیا کیا مانگتے ہیں, اور حضرت خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے کیا مانگا, یہ بڑا قابل غور مسئلہ ہے کہ انہوں نے اپنی اولاد کے لیے وہاں کی گورنری, وہاں کی حکومت, وہاں کا مارکیٹ, وہاں کا اکنامک نہیں مانگا بلکہ اللہ تعالیٰ سے انہوں نے یہ مانگا کہ میری مسلمان اولاد میں سے ایک رسول بھیج دے جو تین کام کرے, پڑھ پڑھ کر ان کو آیتیں سنائے, پھر ان آیتوں کا علم کیا ہے وہ ان کو سکھلائے اور ان کے اندر سے تمام گندی باتیں نکال دے. یوزک کی ہوں یہ تلاوت آیات کیا ہے, مصدر ہے تلاوت سے مشتق ہے, تلاوت اور اس سے مشتق خلا یتلو. تلاوت کے اصل معنی اتباع اور پیروی کے ہیں. تلاوت کے معنی خلا یتلو تلاوتن, تلاوت کرنا اس کا مطلب کیا ہے, اتباع کرنا, پیروی کرنا. پیروی کہتے ہیں پیر کے پیچھے پیچھے چلنے کو, کوئی بڑا آگے چل رہا ہے ہم اس کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں, پیروی کرنا, اتباع کرنا. تو یہ ہے تلاوت کے اصل معنی. اصطلاح قرآن و حدیث میں یہ لفظ قرآن کریم اور دوسری آسمانی کتابوں اور کلام الہی کے پڑھنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. آگے سنتے رہے تو آ جائے گا اور بھی حکم آئیں گے. قرآن پڑھنے کے لیے اور آسمانی کتابوں پڑھنے کے لیے میں نے پڑھا نہیں کہتے, قرأتو نہیں کہتے ہیں, بلکہ یوں کہتے ہیں تلوتو, میں نے تلاوت کیا.
क्योंकि इस कलाम के पढ़ने वाले को इसका पूरा इत्तेबा करना लाजिम है। अभी आपको बताया था डिक्शनरी मीनिंग के हिसाब से कि तला यतलू तिलावतन का मतलब है इत्तेबा करना, तो ये सिर्फ पढ़ के छोड़ना नहीं है कुरान को, उसके तो डिक्शनरी मीनिंग में लुगवी माना ही में इत्तेबा शामिल है। ये तिलावत की मैंने, यानी मैंने इत्तेबा किया, इत्तेबा करना है कुरान पढ़ के उसका इत्तेबा करना है, उसकी पैरवी करना है। जिस तरह अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुआ उसी अपनी तरफ से किसी लफ्ज या उसकी हरकत में कमी बेशी या तब्दीली की इजाजत नहीं है। कुरान में कोई लफ्ज कम कर दिया, कोई हर्फ कम कर दिया, जबर का जेर कर दिया, इसकी इजाजत नहीं है। नहीं खींचने की जगह खींच लिया, खींचने की जगह नहीं खींचा, जबर जेर पेश एक हरकत है, जब ये दो बन जाते हैं तो फिर ये जबर जेर पेश नहीं रहते, इनको अगर डबल खींच लिया तो ये बदल जाते हैं। जबर को खींचा तो ये अलिफ बन गया, जेर को खींचा तो याए मत्ता बन गया, वाव को खींचा अगर तो ये वावे मत्ता बन गया, और फिर उसके बाद और अगर तीन के बराबर खींचा, तीन जबर के बराबर और तीन जेर के बराबर और तीन पेश के बराबर, तो फिर ये आगे बढ़कर मद बन गया, अब हर्फ नहीं रहा है, मद बन गया है। मिसाल के तौर पर नहीं खींचना था और खींच लिया, तो मैं ऑस्ट्रेलिया में था, साथ जरा टाइट बैठो, मैं इसमें इंडोनेशिया गया, तो बेचारों को जरा समझ में नहीं आता, उनकी जुबान इंडोनेशियन ऐसी है, हमने नियत बांध दी है वो कौर फजर में फलान, अल्लाह सूरह अनफाल में कहता है हम जरूर भी जरूर पूछेंगे, लाम ताकीद, लाम ताकीद जो है लाम गवर्नर, ये जरूर के माना में आता है। तो फल नस अलन लजीन उर्सिला इलैहिम वल नस अलन मुर्सलीन, हम जरूर भी जरूर पूछेंगे, अल्लाह फरमा रहे रसूलों को, उर्सिला इलैहिम उन लोगों को जिनके पास हमने रसूल भेजे, आए थे तो माना क्यों नहीं, वलाना सलन्नल मुर्सलीन, और जरूर भी जरूर हम रसूलों को भी पूछेंगे। इसने पढ़ दिया फलान सलन्नल लजीन उर्सिला इलैहिम वलान सलन्नल मुर्सलीन, हम नहीं पूछेंगे रसूलों को भी और वो जिनके पास रसूल भेजा गया उनको। ये है कुरान, ये नहीं खींचना था खींचा, अब खींचना था नहीं खींचा। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून, ऐ बे ईमानो मैं नहीं पूछूंगा, ला ना का मतलब है ला इलाहा इल्लल्लाह में भी है नहीं, ला अअबुदु मैं नहीं पूछूंगा, मा तअबुदून उन बुतों को जिनको तुम पूछते हो। अब इसने पढ़ा ला अअबुदु मा तअबुदून, खींचने का नहीं खींचा इसने, ला अअबुदु मा तअबुदून, तो क्या माना हो, मैं जरूर भी जरूर पूछूंगा तुम्हारे बुतों को। ये के अपनी तरफ से किसी लफ्ज या उसकी हरकत में कमी बेशी या तब्दीली की इजाजत नहीं। इमाम राहुल अस्फहानी ने मुफरदातुल कुरान में फरमाया कलाम इलाही के सिवा किसी दूसरी किताब या कलाम के पढ़ने को और फन तिलावत नहीं कहा जा सकता। मैंने फजाइल आमाल तिलावत की नहीं कह सकते, मैंने मुंतखब अहादीस की फलानी हदीस तिलावत की नहीं कह सकते, फलाना किस्सा कुरान का, फलाना किस्सा फलानी स्टोरी तिलावत करो नहीं कह सकते। सिर्फ कुरान के लिए लफ्ज तिलावत है, और क्यों है, इसलिए कि यही एक किताब ऐसी है, जैसी है वैसी पढ़ो, पूरा इत्तेबा करो पढ़ने में, और फिर उसके माना में भी जो कहा गया उसको मानो। ये यही किताब है, बाकी दूसरी किताब के लिए लाजिम नहीं। ये तो है तिलावत तो अलैहिम आयाति का, उसका डिक्शनरी मीनिंग चल रहा था, इस्तिलाही और लुगवी तारीफ। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और ऐसा रसूल भेज जो एक तो कुरान की आयतें पढ़ पढ़ के सुनाए और दूसरे उनको किताब सिखलाए और हिकमत सिखलाए। ये दूसरा काम हुआ रसूल का। इसमें किताब से मुराद किताबुल्लाह है, और अल-हिक्मा का लफ्ज अरबी लोग माना के लिए आता, हक बात पर पहुंचना, हिकमत के माना है
हक बात पर पहुंचना, अदल और इंसाफ, इल्म, हिल्म, हिल्म यानी बर्दाश्त करना वगैरह। इमाम राहिब लिखते हैं कि ये लफ्ज जब अल्लाह के लिए बोला जाता है, ये भी है, माने का फर्क पड़ेगा, जब अल्लाह के लिए हिकमत बोला जाएगा और जब बंदे के लिए बोला जाएगा। जब ये अल्लाह के लिए हिकमत बोला जाता है तो इसके माना तमाम चीजों की पूरी मारिफत और मुस्तहकम ईजाद, ये माना तमाम चीजों की पूरी जानकारी वो सिर्फ अल्लाह को है, और मुस्तहकम ईजाद यानी मजबूत पैदा करना किसी चीज को। और जब गैरुल्लाह के लिए बोला जाए फलाना आदमी हकीम है, फलाने मौलाना बड़े हकीम है, बड़ी हिकमत की बातें करते हैं, तो जब गैरुल्लाह के लिए हिकमत का लफ्ज बोला जाए तो मौजूदात की सही जानकारी और नेक आमाल बुला देते हैं कि फलाने आदमी के पास मौजूदात की सही जानकारी है और इसके साथ में नेक आमाल वाले हैं वो, ये मतलब होता है। तो अल्लाह के लिए हिकमत हो तो अलग माना होंगे, पूरी मारिफत, पूरी जानकारी और मुस्तहकम ईजाद, कोई भी चीज पैदा करना तो ठोस पैदा करना, फिर उस पर किसी के कोई ऑब्जेक्शन का सवाल ही नहीं। तह की बातें जो उनको सिखलाए इल्म, किताब सिखलाए और तह की बातें बताए। किताब सिखलाना कुरान के अल्फाज को दुरुस्त कर देना, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, सही सही पढ़ना सिखाना, यह है तालीम किताब। वल हिकमा, फिर उसके अंदर जो समंदर छुपा हुआ है हिकमतों का, मारिफतों का, माना का, बातों का, खजानों का, वो सब बताना, ये भी काम किसका है, ये नबी का था। और लफ्ज हिकमत अरबी जुबान में कई माना के लिए बोला जाता है, इल्म सही, नेक अमल, अदल और इंसाफ, कौल सादिक वगैरह। इसलिए देखना है कि इस आयत में लफ्ज हिकमत से क्या मुराद है। अब यहां क्या मुराद है, वयुअल्लिमुहुमुल किताबा, वो नबी ऐसा भेज मेरी उम्मत में, मेरे बच्चों में, जो तिलावत आयात भी करे, जा जाकर सुनाए, और दूसरे ये कि तालीम किताब भी करे, हिकमत भी सिखाए। क्या मुराद है? तो सहाबा ने जो हुजूर से सीखे हैं उन्होंने हिकमत के माना बयान किए हैं, और खुलासा उसका ये है कि सुन्नत रसूलुल्लाह। हिकमत से क्या मुराद है? एक तरफ तो तालीम किताब सिखला दी जाहिर, और किताब के माना भी बदला दू, लेकिन अब किताब की पूरी तफसीर क्या है? अल्लाह के रसूल की सुन्नत क्या है? हाँ, अल्लाह के रसूल की सुन्नत। से किसी ने पूछा, हाँ ये तो बताओ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी कैसी थी, रात दिन वगैरह जिंदगी कैसी थी? फरमाया कुरान नहीं पढ़ते, यहां पढ़ता हूं। कहने लगे बस कुरान में जो लिखा है वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी थी। तो प्रैक्टिकल कुरान के माना को बरत के बतलाया था अल्लाह के रसूल ने, तो हिकमत से मुराद यहां सुन्नतें हैं। यानी एक तरफ किताब भी सिखलाओ, उसके बाद क्या सिखलाओ, ये क्या सिखाएंगे रसूल? ये सिखाएंगे हिकमत, यानी अल्लाह के रसूल की सुन्नत। मैं जरा जल्दी जल्दी पढ़ूंगा, माना बहुत है, कुछ चीजें छूट ना जाए, हमारा जहन ऐसा है भटका तो एक तरफ फिर एक ही इसमें तशरीह में भटक जाता है, हम ज्यादा से ज्यादा माना इसके ले लें, फिर मौका मिला तो लास्ट में कुछ बोलूंगा। तो सुन्नत मुराद है कि वो सुन्नतें सिखाए। जाहिर है कि इन सब का हासिल यही है कि सुन्नत लफ्ज युज़क्कीहिम ज़कात से मुश्तक है। अब तीसरा काम बताया, वह युज़क्कीहिम, इन मुसलमानों को क्या करे, इन लोगों को क्या करे, इनका तज़किया करे। ज़क्का युज़क्की, तज़कियतन का मतलब है पाक करना। ज़कात को भी ज़कात इसलिए कहते हैं कि वो बाकी माल को पाक कर देता है। ज़कात का ये माल क्या कर देता है? अब ना डूब सकता है और ना जलाया जा सकता है। और दूसरा माना सबका की तस्कियतन, एक मुसलमान को पाक कर दे और बातिन के अंदर भी बहुत गंदगी है उसको भी पाक कर दे। हम जाहिरी जाहिरी पाकी का तो ख्याल करते हैं, घंटों में मिनटों में पेशाब में पाकाना है और दिनों के अंदर नहाना है, सब कर लेते हैं, लेकिन बातिन की सफाई का कभी कोई सिस्टम हमने बनाया नहीं है, वो है तस्किया। जैसे मौलाना यूनुस साहब रहमतुल्लाह अलैह की दुआ में है, एल्ला बुग्ज है, कीना है, हसद है, हुब्बे जाह है, हुब्बे माल है, रियाकारी है, मखलूक से तमा और उम्मीदें हैं, इन तमाम गंदे जज्बों को हमारे सीने से पाक फरमा। ये अंदर की बीमारियां हैं।
अंदर की बीमारी है, तफसील का मौका नहीं। तो ये है कि वो नबी क्या क्या करेंगे, तिलावत आयात करेंगे, पढ़ पढ़ के सुनाएंगे, और इसी तरीके पर क्या करेंगे कि आ गया सीखने को तो इल्म सिखाएंगे, किताब सिखाएंगे, फिर इल्म के अंदर की गहराई रसूल की सुन्नत सिखाएंगे, और फिर कि वो उनकी मंझाई करेंगे, अंदर बाहर की गंदगियां उनकी निकालेंगे। ये तीन काम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं और हर नबी के हैं ये, और नबी के बाद नबी के वारिसों के भी यही काम। हज़रत इब्राहिम अलैहि सलाम ने अपनी आइंदा नस्ल की फलाह, कामयाबी, आखिरत के वास्ते अल्लाह से ये दुआ की, मेरी औलाद में एक रसूल भेज दीजिए जो उनको आप पकड़ के सुनाए, सुन्नत की तालीम दे, और उनको जाहिरी और बातिनी गंदगियों से पाक करे। देखो, जाहिरी बातिनी गंदगियों से पाक करे। इसमें हज़रत खलीलुल्लाह ने इस सवाल के लिए अपनी औलाद में से, अपनी औलाद में होने के लिए इसलिए दुआ फरमाई कि मेरी औलाद में से ऐसा रसूल भेज कि अव्वल तो ये अपनी औलाद के लिए सआदत और शरफ है, दीन का काम करने वाली हमारी नस्ल में पैदा हो, इससे बढ़कर और क्या सआदत होगी, इसलिए भी मांगा। दूसरे उन लोगों के लिए एक फ़ायदा ये भी है कि ये रसूल जब इनमें से पैदा होंगे, कौम बिरादरी के अंदर होगा, तो उसके चाल चलन सीरत हालात से ये लोग बखूबी वाकिफ होंगे, किसी धोखा फरेब में मुब्तला ना होंगे। हदीस में है कि हज़रत इब्राहिम को इस दुआ का जवाब अल्लाह की तरफ से ये मिला, आपकी दुआ कबूल कर ली गई और ये रसूल आखिरी ज़माने में भेजे जाएंगे। बाकी सब इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से आते रहे और फिर अल्लाह ने आखिरी नबी यहाँ भेज दिए। कुछ बातें भूल जाता हूँ, या भूल गया तो याद दिलाना, इमाम के बारे में, ठीक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की खुसूसियात, आप सब मुस्नद अहमद की रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह के नजदीक खातमुन नबीयीन, नबियों की मोहर, नबियों का स्टैंप, नबियों को खत्म करने वाला, नबूवत खत्म करने वाला आखिरी नबी, खातमुन तो पैदा भी नहीं हुए थे, अल्लाह के यहां में खातमुन नबीयीन कब था, हुजूर फरमा रहे 1,24,000 में से आखिरी नबी फरमा रहे कि जब आदम पैदा भी नहीं हुए थे बल्कि उनका खमीर तैयार हो रहा था मिट्टी से। और मैं आप लोगों को अपने मामले की इब्तिदा बतलाता हूं कि मैं अपने बाप हजरत इब्राहिम की दुआ हूं। किसकी दुआ हूं? ये रब्बना वबअथ्फीहिम रसूल अमीनहुम यतलुआ, अपने बाप इब्राहिम की दुआ, हजरत ईसा की बशारत, याती मिम्बादी इस्मुहु अहमद, मेरे बाद एक नबी आएंगे उनका नाम होगा अहमद, हजरत ईसा की बशारत हो, खुशखबरी हो, और अपनी वालिदा माजिदा के ख्वाब का मजहर हो, ख्वाब देखा था माने वो ख्वाब की ताबीर हो। वो ख्वाब क्या था? हालत हम्ल में ख्वाब देखा, मेरे पेट से एक नूर निकला जिससे मुल्क शाम के महल्ला जगमगा उठे, सारे महल जगमगा उठे। फिर कुरान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहसत का तस्करा करते हुए फरमाया, इब्राहिम की दुआ में यहां पर मजकूर है। तो तीन बातें हैं, इब्राहिम की दुआ, ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत और अम्मा का ख्वाब, मैं इसलिए पैदा किया गया। तीन मकसद है बेअसत के, यानी बेअसत कहते हैं भेजना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तीन मकसद, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में तशरीफ लाने के मकासिद या आपके औहदे नबूवत और रिसालत के फराइज मनसबी तीन बयान किए गए हैं। एक बोलो तिलावत आयात, दूसरे तालीमे किताब और हिकमत, और तीसरे तज़किया अखलाक। फिर समझो इसको, ये भी याद दिलाना, इस पर भी मुझे कुछ बोलना, ठीक है। पहला क्या है? तिलावत आयात, यानी उम्मत को आयतें पढ़ पढ़कर सुनाना, ठीक है। दूसरे हैं, अब उम्मत आ गई तलब लेकर सीखने के वास्ते, तो उनको क्या सिखाना? किताबुल्लाह, कुरान सिखाना, जाहिरी कैसे पढ़ेंगे, उसके माना क्या है, ये सब सिखाना, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें सिखाना, वल हिकमा। ये दो काम हो गए। तीसरा काम तज़किया अखलाक, मुसलमान सुधरा हुआ मां के पेट से पैदा नहीं होता बल्कि उसको सुधारना, उसके अखलाक दुरुस्त करना, उसको अच्छा इंसान बनाना, आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना, आदम की औलाद होना अलग चीज है और इंसान होना अच्छी सिफात वाला अलग चीज है, बगैर मेहनत के कोई चीज आती नहीं, वो मेहनत नबी की मेहनत है कि इनके अखलाक को दुरुस्त करो।
आज हमारे घरों में जो अखलाक नहीं मिलते हैं उसकी वजह ये है, आदमी सर पकड़ के बैठता है, तो उल्टा जवाब दे रहा है, नाफरमानी कर रही है मेरी बीवी। तो देखिए हमने इनके कितने अखलाक दुरुस्त किए या सिर्फ हमने इनको चारा डाला है। जानवर भी रहते हैं, उनको क्या अखलाक सिखाना जानवर, जैसे उनको खाना चारा डालते इनको खाली खाना डाला, अच्छे कपड़े लत्ते दिए, अखलाक क्या दुरुस्त किए अपने, ये नबी का काम है। तीसरा काम, पहला मकसद तिलावत आयत। यहाँ काबिल गौर है कि तिलावत का ताल्लुक अल्फाज से है और तालीम का मानी से, सुनो अच्छी तरह दोनों बातें, तालीम का तिलावत का ताल्लुक किससे है, क्या सुनाएंगे जा जाकर उम्मत को, क्या सुनाएंगे, आयतें पढ़ पढ़ के सुनाएंगे, तो इसका ताल्लुक किससे हुआ, अल्फाज से, अल्फाज सुनाएंगे। और तालीम का ताल्लुक मानी से है, क्या आप उसके माना भी बतलाओ, जो मुसलमान ने नहीं किया, मेजॉरिटी ने कुरान के अल्फाज के माना नहीं, जुर्म अपने जराइम को याद करें। यहां तिलावत और तालीम को अलग अलग बयान करने से यह हासिल हुआ कि कुरान करीम में जिस तरह मानी मकसूद हैं, माना मकसूद है, तर्जमा मकसूद है, इसके अल्फाज भी मुस्तकिल मकसूद है। ये नहीं है कि खाली माना ले लो। कुछ लोग आपको मिलेंगे जो फर्क फर्क कुरान की आयत का तर्जमा, आयत नंबर 525 उसका तर्जमा यह है, आप तिलावत फरमाइए आयत क्या है, वो कुछ ऐसा तैयार हुआ, क्यों, उन्होंने अल्फाज का एतबार ही नहीं किया। तो ये कह रहे हैं कि इसके अल्फाज भी मुस्तकिल मकसूद हैं, इनकी तिलावत और हिफाजत फर्ज और अहम इबादत है। यहां यह बात भी काबिले नजर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिला वास्ता शागिर्द और मुखातब खास वो हजरात थे जो अरबी जुबान के न सिर्फ जानने वाले बल्कि उसके फसीह और बलीग खतीब और शायर भी थे। आपके पास जो सहाबा थे वो अजमी थे या अरबी थे, एक सुहेब रूमी छोड़ दो रूम से आए, एक सलमान फारसी छोड़ दो ईरान से आए, इक्के दुक्के छोड़ दो, आप अरब में थे तो मक्का मदीना के जितने आपके सहाबा थे वो सहाबा अरबी थे या गैर अरबी जुबान वाले थे, अजमी थे, अरबी थे ना, और उसमें शायर भी थे बड़े, हसन इब्न साबित शायर हैं, फलाने शायर हैं, काब शायर हैं, हजरत अली शायर हैं, फसीह और बलीग खतीब और शायर भी थे, उनके सामने कुरान अरबी का पढ़ देना भी बजाय उनकी तालीम के लिए काफी था ना, पढ़ दिया वाजे तुम समझो नहीं, उनको अलग से तर्जमा और तफसीर की जरूरत न थी। तो फिर तिलावत आयात को एक अलाहदा मकसद और तालीम किताब को जुदा बनाना दूसरा मकसद मकसद रिसालत करार देने की क्या जरूरत पेश आई। ये आयत में अरबा रसूल मिनहू जिसे आएंगे तो अरबी रहेंगे, यतलू अलैहिम आयातिका बोलकर खत्म कर देते ना, जो कुरान की आयतों की तिलावत करे, वह युअल्लिमुहुमुल किताब किताब की तालीम भी दे, वह युज़क्की वल हिक्मा हिकमत भी सिखलाए। ये क्यों कहा, काबिल गौर, एक तरफ कुरान के अल्फाज है वो भी सिखाना जरूरी है और एक तरफ उसके मानी है उसका सिखाना भी जरूरी है, जबकि अमल के एतबार से ये दोनों मकसद एक ही हो जाते हैं। इसमें और किया जाए तो दो अहम नतीजे आपके सामने आएंगे। अव्वल ये कि कुरान करीम दूसरी किताबों की तरह एक किताब नहीं जिसमें सिर्फ मानी मकसूद होते हैं, अल्फाज एक सानवी हैसियत रखते हैं, सेकंड कैटेगरी की चीज है अल्फाज, ऐसा नहीं है, उनमें अगर मामूली तगैर और तबद्दुल भी हो जाए तो कोई हर्ज नहीं, ऐसी बात नहीं है। उनके अल्फाज बगैर माना समझे हुए पढ़ते रहना बिल्कुल लफ व फजूल है। दूसरी किताबें आप ले लो और दूसरी किताबों का आपने लॉ की किताब ले ली, आपने फलानी किताब ले लिया, पढ़ रहे हैं खाली पढ़ रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, एक पेज दो पेज, एक पैराग्राफ दो पैराग्राफ, भाई क्या समझे, नहीं समझने की क्या जरूरत है, खाली पढ़ रहे हैं। कोई पढ़ता है दुनिया में किसी किताब को इस तरह, नहीं, जो भी किताब पढ़ी जाती है वो माना के लिए पढ़ी जाती है, उसके अल्फाज कम ज्यादा होगा चल जाएगा लेकिन माना के लिए, लेकिन कुरान ऐसी किताब नहीं है कि सिर्फ माना इसका मकसूद, कुरान करीम के जिस तरह मानी मकसूद है इसी तरह अल्फाज भी मकसूद हैं, और अल्फाज कुरान के बल्कि कुरान साथ साथ खास अहकाम शरईया भी मुतालिक है। यही वजह है कि उसूल फिक्र में कुरान करीम की यह तारीफ है, अल कुरान माजा, कुरान क्या है, वो नज़्म वल माना जमीअन, कुरान नज़्म अल्फाज और माना दोनों का नाम कुरान, नज़्म और अल्फाज और माना दोनों का,
نام قرآن ہے یعنی قرآن نام ہے الفاظ اور معنی دونوں کا, جس سے معلوم ہوا کہ اگر معانی قرآن کو الفاظ قرآن کے علاوہ دوسرے الفاظ, اب آیا ایک مسئلہ سنو, یعنی معانی قرآن کو قرآن کے معنی ترجمے کو الفاظ قرآن کے علاوہ دوسرے الفاظ یا دوسری زبان میں لکھا جائے تو وہ قرآن کہلانے کا مستحق نہیں ہے. قرآن تو عربی ہی میں قرآن ہے, اگرچہ مضامین بالکل صحیح درست ہو, ایک ایک بات صحیح ترجمے کے ساتھ لکھی گئی ہو, ان مضامین قرآنیہ کو بدلے ہوئے الفاظ میں اگر کوئی شخص نماز میں پڑھ لے تو نماز ادا نہ ہوگی. اسی طرح وہ تمام احکام جو قرآن سے متعلق ہیں اس پر عائد نہیں ہوں گے. قرآن کریم کی تلاوت کا جو ثواب احادیث ساری دنیا زبان یا بدلے ہوئے الفاظ پر مرتب نہیں ہوگا. قرآن کا کیا ثواب ہے؟ بغیر وضو کے پڑھو تب بھی قرآن زبانی پڑھو, ہاتھ لگا کے نہیں, بغیر وضو کے اگر پڑھتا ہے تب بھی اس کا ثواب ہے, سننے والے کو اور پڑھنے والے کو بھی ثواب ہے. پڑھنے والے کو تو اگر کھڑے ہو کے نماز میں پڑھتا ہے تو ایک حرف پر 100 نیکی کا ثواب ہے. کتنا؟ اور اسی لیے فقہاء امت نے قرآن کریم کا صرف ترجمہ بلا متن قرآن کے لکھنے اور چھاپنے کو منع فرمایا ہے. آپ اگر قرآن ہندی میں یا کسی بھی زبان میں لکھ رہے ہیں تو اوپر قرآن کی آیت لکھے عربی میں, پھر نیچے ترجمہ لکھے, ایک سائڈ میں لکھے آیتیں لکھے دوسری سائڈ میں ترجمہ, یہ تو چلے گا. لیکن آپ نے قرآن کی آیتیں عربی بالکل اڑا دی اور صرف ترجمہ لکھ دیا کسی زبان میں, یہ قرآن نہیں کہلائے گا. جی, جس کو عرف میں اردو کا قرآن یا انگریزی کا قرآن کہا جاتا ہے یہ غلط ہے, کیونکہ در حقیقت جو قرآن اردو یا انگریزی میں نقل کیا گیا وہ قرآن کہلانے کا مستحق نہیں ہے. اٹھاؤ اس کو. جی, خلاصہ یہ ہوا کہ آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض منصبی میں, پھر سنو اس کو اچھی طرح, حضور کی ذاتی ماں سے علیحدہ تلاوت آیات کو جدا جانا فرض قرار دیا. اس کی طرف اشارہ ہے کہ قرآن کریم میں جس طرح اس کے معانی مقصود ہیں, ترجمہ مقصود ہے, اسی طرح اس کے الفاظ بھی مقصود ہے, کہیں کوئی کم نہیں ہوگا. ہاں, آگے خود بولیں گے, کیونکہ تلاوت الفاظ کی ہوتی ہے, معانی کی نہیں ہوتی. اسی لیے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض میں معانی کی تعلیم داخل ہے, اسی طرح الفاظ کی تلاوت اور حفاظت بھی ایک مستقل فرض ہے. اس میں شبہ نہیں کہ قرآن کریم کے نزول کا اصل مقصد اس کے بتائے ہوئے نظام زندگی پر عمل کرنا ہے. ترجمہ سمجھو, پھر اس کے مطابق اپنی زندگی ڈھالو, یہ مقصد ہے قرآن کو اتارنے کا, یہ اپنی جگہ بالکل صحیح, اور اس کی تعلیمات کو سمجھنا سمجھانا ہے. محض اس کے الفاظ رٹ لینے پر قناعت کر کے بیٹھ جانا قرآن کریم کی حقیقت سے بے خبری اور اس کی بے قدری ہے. لیکن معنی اصل ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ الفاظ بے قیمت ہے, وہ تو پہلے نمبر پر ہے, یہ سب سے الگ حکم ہے, دنیا کی کسی کتاب میں ایسا نہیں. قرآن کریم کے الفاظ اگر بے سمجھے بھی پڑھے جائیں تو بیکار نہیں, بلکہ موجب ثواب عظیم ہے. لیکن اس کے ساتھ یہ کہنا کسی طرح صحیح نہیں کہ جب تک قرآن کریم کے الفاظ کے معانی نہ سمجھے طوطے کی طرح اس کے الفاظ پڑھنا فضول ہے, یہ بات بالکل غلط ہے. ایک تو امت کے بڑے طبقے نے معنی کی طرف دھیان نہیں دیا, تو امت کے ایک بڑے طبقے نے معنی پڑھو, معنی کے ساتھ پڑھو تو قرآن سمجھ کے پڑھو, بولتے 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 اب الفاظ کو بازو رکھ دیا, اب صرف انہوں نے قرآن کے معنی کو پکڑ لیا اور یہ کہنا شروع کیا. کیا کہنا؟ کہ قرآن کریم کے الفاظ کے معنی سمجھ میں نہ آئے تب تک کہ قرآن کی تلاوت کرنا طوطوں کی طرح اس کے الفاظ پڑھنا یہ فضول ہے. ان کا یہ کہنا غلط ہے, قرآن کے الفاظ بھی مقصود ہیں. یہ میں اس لیے واضح کر رہا ہوں کہ آج کل بہت سے حضرات قرآن کریم کو دوسری کتابوں پر قیاس کر کے سمجھتے ہیں کہ جب تک کسی کتاب کے معنی نہ سمجھے تو اس کے الفاظ کا پڑھنا پڑھانا وقت ضائع کرنا ہے, مگر قرآن کریم میں ان کا یہ خیال صحیح نہیں, کیونکہ قرآن الفاظ اور معنی دونوں کا نام ہے. جس طرح ان کے معنی کا سمجھنا اور اس کے دیے ہوئے احکام پر عمل کرنا فرض اور اعلیٰ عبادت ہے, اسی طرح اس کے الفاظ کی تلاوت بھی ایک مستقل عبادت اور ثواب عظیم ہے. دوسرا مقصد کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کا یا
आपको भेजे जाने की दुआ करने का, तालीम की किताब। यही वजह है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम जो मानी कुरान को सबसे ज्यादा जानने वाले समझने वाले थे, उन्होंने महज माना समझ लेने और अमल कर लेने को काफी ना समझा। समझने और अमल करने के लिए तो एक मरतबा पढ़ लेना काफी। उम्र तिलावत कुरान को हिर्ज जान बनाया। बाज़े सहाबा रोजाना एक कुरान मजीद खत्म करते थे, एक कुरान रोजाना, बास दो दिन में, और अक्सर हजरात तीन दिन में खत्म कुरान के आदि थे। और हर हफ्ते में कुरान खत्म करने का तो पूरी उम्मत का मामूल रहा। ये बड़े बड़े उलमा जो रहे उनका कुरान करीम की सात मंजिलें इसी हफ्तावारी मामूल की अलामत है। सात मंजिल है वो। मंजिल का मतलब ये है कि यहाँ तक आज पढ़ लिया, फिर कल दूसरी मंजिल पढ़ेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम का ये अमल बतला रहा है कि जिस तरह कुरान के मानी का समझना और अमल करना असली इबादत है, इसी तरह इसके अल्फाज की तिलावत भी बजाय खुद एक आला इबादत, मुजीब अनवार और बरकात, सरमाया सआदत व नजात है। इसलिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फराइज मनसबी में तिलावत आयात को एक मुस्तकिल हैसियत दी गई। मकसद ये है कि जो मुसलमान फिलहाल मानी कुरान को नहीं समझते, वो इस बदनसीमी भी में मुबतला ना हो जाए कि अल्फाज को फजूल समझकर उससे भी महरूम हो जाए। अल्फाज तो पढ़ते रहो, कोशिश करते रहना जरूरी है कि वो कुरान के मानी को समझे, ताकि कुरान करीम के हकीकी अनवार और बरकात का मुशाहदा करें और नुज़ूल कुरान का असली मकसद पूरा हो। कुरान को माज़ अल्लाह जंतर मंतर की तरह सिर्फ झाड़ की चीज न बने। ताकों में सजाया जाता हूं और आंखों से लगाया जाता हूं जुजदान हरीर और रेशम के, और क्या हो धो धो के पिलाया जाता हूं। ऐसा ही नज़्म पढ़ते थे हम लोग, ताकों में सजा। कुरान शिकायत कर रहा है उम्मत से कि मुझे तुमने ऊपर के ताक में रख दिया एहतराम के साथ में, उस पर कवर चढ़ा दिया, और साल में एक बार जब सब झटकते हो तो मुझे भी झटक देते हो। कि इसके लिए नहीं था, तो पढ़ने पढ़ाने के लिए था, अमल में जिंदगी में लाने के लिए था। तो ये कह रहे हैं कि माशा अल्लाह को जंतर मंतर की तरह सिर्फ झाड़ फूंक इतने इस्तेमाल की चीज नहीं है। और बकौल इकबाल मरहूम अल्लामा इकबाल, सूरह यासीन को सिर्फ इस काम के लिए ना समझें कि इसके पढ़ने से मरने वाले की जान सहूलत से निकल जाती है। ये वाकया है, मैंने खुद कई जगह पढ़ा, जान निकल नहीं रही थी, लेकिन मैंने खामोशी जाके वहाँ यासीन पढ़ना शुरू किया, अल्लाह ने जान आसानी से निकाल दी। तो अब उसी काम के लिए यासीन पढ़ी जाएगी, रोजाना नहीं पढ़ेंगे। ये भूल गए हदीस पाक में, जिसने यासीन रोजाना सुबह पढ़ा पाबंदी के साथ, अल्लाह उसकी रोजी में बरकत देते हैं। मैंने बहुत सबको देखा। हाँ, खुलासा ये कि इस आयत में फराइज रसूल बयान करते हुए, रसूल की ड्यूटी बयान करते हुए तिलावत आयात को मुस्तकिल फर्ज की हैसियत देकर इस पर तरीके की तिलावत और उनकी हिफाजत और उनको ठीक इस उसी लहु व लहजे में पढ़ना जिस पर वो नाजिल हुआ है एक मुस्तकिल फर्ज है। इसी तरह तिलावत आयात के फर्ज के साथ तालीम किताब को जुदा गाना फर्ज करार देने से एक दूसरा अहम नतीजा ये निकला कि कुरान को समझना सिर्फ अरबी जुबान का जान लेना, समझने के लिए अरबी जुबान का जान लेना काफी नहीं, बल्कि तालीम रसूल की जरूरत है। उम्मत में एक बहुत बड़ा तबका पैदा हुआ और उस तबके ने यह कह दिया हमें मौलाना लोगों की जरूरत नहीं दीन सीखने के लिए, हम अपनी जुबान दानी की बुनियाद पर डायरेक्ट कुरान समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, और वो गुमराह। देखो यहां ये भी बता दिया, अहम नतीजा ये निकला, कुरान के समझने के लिए सिर्फ अरबी जुबान का जान लेना काफी नहीं, बल्कि तालीम रसूल की जरूरत है। जैसे कि तमाम उलूम और फुनून में यह बात मालूम है और मुशाहद है कि किसी फन की किताब के मफहूम को समझने के लिए महज उस किताब की जुबान जानना बल्कि जुबान का माहिर होना भी काफी नहीं है। जब तक कि उस फन को किसी माहिर उस्ताद से हासिल न किया जाए, जैसे आजकल डॉक्टरी है, होम्योपैथिक एलोपैथिक की किताबें अमूमन अंग्रेजी जुबान हर शब्द में महारत पैदा कर लेने और डॉक्टरी की किताबों का मुताला कर लेने से कोई शख्स डॉक्टर नहीं बन सकता, इंजीनियरिंग की किताबें पढ़ने से कोई इंजीनियर नहीं बन सकता। बड़े बड़े फुनून तो अपनी जगह पर हैं, मामूली रोज
रोजमर्रा के काम महज किताब के मुताले से बगैर उस्ताद से सीखे हुए हासिल नहीं हो सकते। आज तो हर सनात और हरफत पर सैकड़ों किताबें लिखी हुई हैं, फोटो देकर काम लिखाने के तरीके बताए हैं, लेकिन उन किताबों को देखकर न कोई दर्जी बनता है, न बावर्ची, न लोहार। अगर वह जुबान जान लेना किसी फन के हासिल करने और उस किताब के समझने के लिए काफी होता तो दुनिया के सब फनून उस शख्स को हासिल हो जाते जो उन किताबों की जुबान जानता है। मानो हुआ किसी माहिर प्रैक्टिस मैन से सीखना जरूरी है। अब हर शख्स गौर कर सकता है कि मामूली फनून और उनके समझने के लिए जब महज जुबानदानी काफी नहीं, जुबान का जानना तालीम उस्ताद की जरूरत है, तो मजामीन कुरान जो उलूम इलाहिया से लेकर तबईयात और फलसफा तक तमाम गहरे दकीक उलूम पर मुश्तमिल है, बारीक बारीक इल्म इसमें है, वो महज अरबी जुबान जान लेने से कैसे हासिल हो सकता है? कुरान के उलूम कैसे आएंगे? अगर यही होता तो जो शख्स अरबी जुबान सीख ले वो मारिफ कुरान का माहिर समझा जाए तो आज भी हजारों यहूदी और नसरानी में अरबी जुबान के अदीब हैं। अरबस्तान, लुबनान, यहूदी लोग, ईसाई लोग, वो अदीब हैं, अरबी के अदीब हैं, वो यानी प्रोफेसर है, पढ़ाते हैं, किताबें लिखी उन्होंने, तो जुबान तो उनको भी आती है, वो सबसे बड़े मुफस्सिर कुरान बन जाते हैं। 30 जिल्दों में एक ईसाई की लिखी हुई तफसीर कुरान मैंने सिंगापुर में देखी और इमाम साहब को बुलाया, ये किसकी है? तो बोले एक आयत लाके रख दिया। मैंने कहा देखो, जब पढ़ा उसको और सारी तहकीक की तो पता चला किसी ईसाई ने वो 30 जिल्दों में कुरान पाक की तफसीर लिखकर मस्जिदों में बांटा है। इतनी बड़ी तफसीर आज तक हमारे यहां किसी दीनी आलिम ने भी नहीं लिखी। मुझे समझ में आया, मैंने एक जगह से पढ़ना शुरू किया, दूसरी जगह पढ़ना शुरू किया तो वहां उसकी खबासत मुझे दिख गई, फिर मुझे शक हुआ। तो ये अगर खाली जुबान की बुनियाद पर होता तो सबसे बड़े मुफस्सिर तो यहूदी और नसरानी होते और अहद रिसालत में अबू जहल अबू लहब कुरान के माहिर समझे जाते, समझते थे, जाके चुपचाप पूरी रात सुनते थे अल्लाह के रसूल के पीछे। गर्ज यह है कि कुरान करीम ने एक तरफ तो रसूल के फराइज में तिलावत आयात को एक मुस्तकिल फर्ज करार दिया, दूसरी तरफ तालीम किताब को अलग से फर्ज कर के महसूल लेना फहम कुरान के लिए अरबी जुबान जानने वालों के वास्ते भी काफी नहीं, बल्कि तालीम रसूल ही के जरिए कुरानी तालीम का सही इल्म आ सकता है कि सीखना पड़ेगा माहिर के पास में।